हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हो। तो आज वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा, आपका मोबाइल पूरी तरीके से सट हो चुका है, कोई भी चीज़ आप यूज़ करो तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती, किसी का कॉल आए तभी भी आवाज़ नहीं आ रहा, किसी से बात करें तो आवाज़ नहीं आ रहा, और आपको अपने साउंड से रिलेटेड कुछ भी या क्वेरी देखने मिल रही है आपके मोबाइल में, तो उसको किस तरह ठीक कर सकते हो। तो मैं आपको जो सेटिंग बताऊँगा, सेटिंग करने के बाद बड़े आसानी से आपके मोबाइल में जो भी प्रॉब्लम आ रहा है आवाज़ का, वो ठीक हो जाएगा। उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको आ जाना आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पे, और वहाँ से आपको सेटिंग के ऑप्शन में चले जाना है। जो भी सेटिंग का आपको ऑप्शन दिखा, आपको उस पर क्लिक करना है, और उस पर क्लिक करते ही आपको इस तरह का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। अभी आपको करना क्या है, अभी आपको यहाँ जो पूरी सेटिंग दिख रही है, इसको आपको स्क्रॉल अप कर देना है, और आपको एक सेटिंग दिखेगा जिसका नाम होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सब ऑप्शन देखने मिल जाएगा। आपका जो भी वॉल्यूम का यह परसेंटेज है, सबको हाई रखना है, और जो भी लेवल दिख रहा है आपको सबको हाई कर देना है। अगर कोई भी चीज़ बंद होगा तो आपको उसको हाई कर देना है, सबको हाई कर देना। मैंने सबको हाई करके रखा है। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन दिखेगा डो नॉट डिस्टर्ब का, आपको ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते अगर आपके सेलफोन में ये ऑन होगा तो इसको सबसे पहले बंद कर देना है। अगर आप इसको बंद नहीं करोगे तो आपके सेलफोन में आवाज़ नहीं आएगा, तो आपको इसको बंद कर देना है। इसको बंद करते ही आपके सेलफोन में जो भी आवाज़ का एरर दिखने मिल रहा है सब चालू हो जाएगा। और उसके बाद भी नहीं चालू होता तो मैं आपको सेकंड सेटिंग बता देता हूँ। तो इतना आप कर लोगे तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ टॉप पे जो आपका नोटिफिकेशन बार होता है उसको नीचे कर लेना है। इसको नीचे करते ही आपको यहाँ एक सिंबल देखने मिल जाएगा। यहाँ आपको सिंबल देखने मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का। अगर आपके सेलफोन में ये ऑन है तो आपको इसको बंद कर देना है बड़े आसानी से। जब इसको बंद कर दोगे तो बंद करने के बाद अब आपको क्या करना है, अभी आपको अपने सेलफोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने का जो भी आपके सेलफोन का साउंड का एरर होगा, बग्स होगा, सब क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जब अपने सेलफोन को देखो तो आपका सेलफोन प्रॉपर तरीके से परफॉर्म करने लगेगा। अभी आपको जो कुछ भी कॉल का एरर आ रहा था, वॉल्यूम का एरर, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और आपको वॉल्यूम बटन दबाना है और आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबका वॉल्यूम आपको हाई कर देना। मैंने सबको वॉल्यूम हाई करके रखा है। अब आपको क्या करना है, एक बार अपने सेलफोन को रीस्टार्ट कर देना है, फिर आपका सेलफोन का साउंड प्रॉपर हो जाएगा। उसके बाद भी ठीक नहीं होता है तो आप इसको एक किसी मैकेनिक को दिखाइए, जी इंजीनियर को दिखाइए, जो आपके मोबाइल को चेक करके उसको ठीक कर देगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया दोस्तों, वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, इस तरह लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सबसे पहले। थैंक